अस्सलाम वालेकुम, वेलकम अवर चैनल। आज का हमारा टॉपिक है हार्ट साउंड। हार्ट साउंड मीन जो दिल के अंदर आवाज़ पैदा होती है। इसका इंट्रोडक्शन है, हार्ट साउंड आर हेयर्ड विद द हेल्प ऑफ अ स्टेथोस्कोप, यानी कि इसको हम स्टेथोस्कोप की मदद से सुन सकते हैं। डिस्कवर्ड बाय लेनिक, यानी कि जिसको डिस्कवर किया है लेनिक ने। टू साउंड आर नॉर्मली हेयर्ड ड्यूरिंग ईच कार्डियक साइकिल। कार्डियक साइकिल के दौरान दो आवाज़ें नॉर्मली तौर पर हम सुन सकते हैं। इन सम केसेस और मुख्तलिफ केसेस में वन में हेयर अ थर्ड और फोर्थ हर साउंड, तीसरी और चौथी वॉइस भी हम सुन सकते हैं। दी साउंड आर मेड बाय अ क्लियर ऑफ द हार्ट वेव, यानी कि ये क्लियर ऑफ हार्ट वेव से ही पैदा होती हैं। एंड द एक्सलरेशन एंड deceleration or vibration are waves due to blood flow in the cardiac chamber। कार्डियक चैम्बर से ब्लड फ्लो करता है। First heart sound, the first heart sound वन हेयर इज डिस्क्राइब एज लब, यानी कि जो फर्स्ट हार्ट साउंड है उसको डिस्क्राइब किया जाता है लब से। इट इज प्रोड्यूस्ड जस्ट आफ्टर द ऑनसेट ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, यानी कि इसको वेंट्रिकुलर सिस्टोल से डिस्क्राइब किया जाता है ड्यू टू द क्लियर ऑफ ईवी वेव्स। दिस साउंड पीक्स एट द मैक्सिमम इजेक्शन फेज ऑफ द कार्डियक साइकिल, यानी कि इसको मैक्सिमम इंजेक्शन के साथ फेस किया जाता है कार्डियक साइकिल की मदद से। ईसीजी रिलेशनशिप, फर्स्ट हार्ट साउंड इज प्रोड्यूस्ड जस्ट आफ्टर क्यूआरएस कम्प्लेक्स ऑफ ईसीजी ड्यूरेशन 0.15 सेकेंड, यानी कि इसको क्यूआरएस कम्प्लेक्स और ईसीजी ड्यूरेशन से ही प्रोड्यूस किया गया था, जो कि 0.1 सेकेंड है। Second heart sound, this sound is produced by the vibration associated with the clear of the semillunar wave। semillunar wave से इसको प्रोड्यूस किया जाता है जस्ट आफ्टर द एंड ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल, इसको वेंट्रिकुलर सिस्टोल, जैसा कि ये देखे डायग्राम है। नॉर्मल हार्ट साउंड लब डब इस तरह। नेक्स्ट आ जाता है मरमस। दीज आर एबनॉर्मल हार्ट साउंड प्रोड्यूस व्हेन इज एन एक्सेसिव डिग्री ऑफ टर्बुलेंस ऑफ ब्लड फ्लो, यानी कि ये एबनॉर्मल फ्लो होता है साउंड का जो प्रोड्यूस किया जाता है डिग्री ऑफ टर्बुलेंस, यानी कि ब्लड के अंदर जो फ्लो होता है उसकी वजह से। इसके बाद आ जाता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ईसीजी, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसका इंट्रोडक्शन है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी इज द टेक्निक ऑफ रिकॉर्डिंग द इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट, यानी कि ये रिकॉर्डिंग होती है इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ हार्ट की, जिसको हम ईसीजी कहते हैं। दे आर रिकॉर्डिंग इटसेल्फ इज कॉल्ड एन इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। इस रिकॉर्डिंग को इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम यानी ईसीजी कहते हैं। द फर्स्ट ईसीजी मशीन वाज डिजाइन्ड बाय इंथोवेन। इंथोवेन ने फर्स्ट ईसीजी मशीन को डिस्क्राइब किया था। एबनॉर्मल ईसीजी कंपोज्ड ऑफ अ पी वेव, नॉर्मल जो होती है ना वो पी वेव कंपोज करती है, क्यूआरएस कम्प्लेक्स को भी। टी वेव में आ जाता है थ्री सेपरेट वेव्स, क्यू वेव, आर वेव और एस वेव। नेक्स्ट आ जाता है द नॉर्मल ईसीजी ट्रैकिंग शो रिफ्लेक्शन आर वेव्स एंड आइसोइलेक्ट्रिक सेगमेंट्स, यानी कि इसमें वेव्स होती है आइसोइलेक्ट्रिक की सेगमेंट्स की। द वेव्स यानी कि डिफ्लेक्शन में भी पॉजिटिव और नेगेटिव, ये पॉजिटिव भी हो सकती है और नेगेटिव भी हो सकती है। व्हेन डिपोलराइजेशन मूव्स टूवर्ड पॉजिटिव इलेक्ट्रोड एंड अपवर्ड डिफ्लेक्शन इज प्रोड्यूस्ड। अपवर्ड डायरेक्शन होती है ना वो और डिफ्लेक्शन होती है वो प्रोड्यूस की जाती है। व्हेन इट मूव्स टूवर्ड द नेगेटिव इलेक्ट्रोड, इसमें नेगेटिव इलेक्ट्रोड भी होते हैं। उसके बाद आ जाता है डाउनवर्ड डिफ्लेक्शन प्रोड्यूस, डाउनवर्ड भी इसमें होते हैं। द रिकॉर्ड शोज डिपोलराइजेशन फॉलोड बाय रिपोलराइजेशन ऑफ डिफरेंट रीजन ऑफ द हार्ट, इसमें डिफरेंट रीजन के रिपोलराइजेशन भी होते हैं। द ईसीजी हैज डिवाइडेड इनटू थ्री टाइप्स, इसको थ्री टाइप्स में डिवाइड किया जाता है, जो कि वेव्स है, इंटरवल्स और सेगमेंट्स हैं। सबसे पहले हम देखते हैं पी वेव। This is caused by electrical potential generated at the atrial depolarization. Contraction means P wave show atrial depolarization। इसमें आता है ड्यूरेशन 1 सेकेंड है, एम्पलीट्यूड है 2 mm और लेस और वोल्टाइल है 0.1 से 0.3 mV। QRS complex, this is caused by potential generated when it ventricle depolarize prior to contraction, यानी कि ये depolarize contraction से जनरेट होता है। Normally the Q is initially a negative deflection followed by positive deflection। नेगेटिव जो होता है ना वो पॉजिटिव को फॉलो करता है। नेगेटिव एस वेव फॉलोअर्स द आर वेव, यानी कि एस जो है ना वो आर वेव को फॉलो करता है।
इसकी ड्यूरेशन है 0.11 सेकेंड और वोलेटाइल है 1 MV। टी वेव है दिस इज कास्ड बाय पोटेंशियल जनरेटेड एज अ वेंट्रिकल्स रिकवर्स फ्रॉम डिपोलराइजेशन और इसकी वोलेटाइल है 0.2 से 0.3। इसके बाद आता है यू वेव दिस इज स्लाइट पॉजिटिव डिफ्लेक्शन यानी कि थोड़ी सी पॉजिटिव होती है आफ्टर द टी वेव आर प्रीसीडिंग द नेक्स्ट पी वेव। This origin is probably due to slow repolarization of the interventricular Purkinje conducting system of papillary muscles। इसमें वोलेटाइल आ जाता है 1 MV जैसे नीचे डायग्राम में भी है। अब नॉर्मल इंटरवल्स में आ जाता है PR इंटरवल। This is measured from the onset of the P wave to the beginning of the QRS complex यानी कि QRX की beginning से ये start हो जाता है। During the interval the cardiac impulses travel from the SA node to the ventricle। ये SA node से travels करता है। Its duration is 0.12 or 0.20 second। This interval tends to the longer to a slow heart यानी कि इसमें heart जो है ना वो slow हो जाता है। It prolonged in acute rheumatic fever showing delayed AV conduction। इसमें AV nodes आ जाते हैं। नेक्स्ट है QRX intervals। This occur during ventricular depolarization and arterial repolarization। इसमें depolarization और arterial repolarization होते हैं। It is measured from the onset of Q and RS यानी कि इसमें Q और RS onset किए जाते हैं और एंड किया जाता है एस वेव के। अब इसका ड्यूरेशन है 0.08 सेकेंड से 0.10 सेकेंड। उसके बाद आता है क्यू टी इंटरवल। दिस इज मेजर्ड फ्रॉम द ऑनसेट ऑफ द क्यू वेव टू द एंड ऑफ द टी वेव। क्यू से स्टार्ट होता है और टी तक एंड होता है। दिस अकर्स ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन एंड वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन। इट ड्यूरेशन 0.14 से 0.43 सेकेंड। एस टी इंटरवल दिस बिगिन फ्रॉम द एंड ऑफ एस वेव। ये एंड होता है एस वेव से और स्टार्ट किया जाता है टी वेव से। इट अकर ड्यूरिंग वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन और इसकी ड्यूरेशन है 0.32 सेकेंड। क्लिनिकल सिग्निफिकेंस ऑफ ईसीजी ये वेरी इंपॉर्टेंट है। बाय स्टडिंग द ईसीजी we can note the following points related with the cardiovascular system। हार्ट रेट आ जाता है, रिदम आ जाता है, पोजीशन ऑफ हार्ट आ जाता है, वेंट्रिकुलर हाइपरट्रोफी आ जाता है, आइकेमिक हार्ट डिजीज, पी वेव और पीआर इंटरवल इसमें शामिल है। और इसमें क्यू वेव आ जाता है, QRX कम्प्लेक्स आ जाता है, ST सेगमेंट्स और टी वेव भी आ जाता है। नीचे आ जाता है बेसिक फैक्ट्स अबाउट ECG। ECG के बेसिक फैक्ट है। ECG इज अ टेक्निक ऑफ रिकॉर्डिंग द इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ द हार्ट यानी कि ये इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी ऑफ हार्ट को रिकॉर्ड किया जाता है ECG की शेप में। कंपोज ऑफ पी वेव QRX कम्प्लेक्स ये इसमें इंक्लूड होते हैं, टी वेव और यू वेव भी। इफ पी वेव अकर ड्यू टू आर्टियल डिपोलराइजेशन करती है पी वेव। इट ड्यूरेशन 0.1 सेकेंड। इसका ड्यूरेशन है, एम्पलीट्यूड है 2 मिलीमीटर। QRS कम्प्लेक्स अकर ड्यू टू द वेंट्रिकुलर डिपोलराइजेशन इज ड्यूरेशन 0.11 सेकेंड। इसके बाद यू वेव सीन आफ्टर टी वेव एंड प्रीसीड द नेक्स्ट पी वेव। इसमें नेक्स्ट पी वेव भी होता है। आई होप आपको वीडियो सही से समझ में आ गई होंगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।